कितने का आया आपने ट्रैक्टर की किस्त हुई जा कितनी आता है ट्रैक्टर किस्त 70,000 है वो ज़्यादा ही है तो 5,000 महंगा ही है 75,000 को अब तो ट्रैक्टर किस्त भरने फोन लेना ही था मन तो किस्त भरनी पड़ा बड़ा दाई को निकाला तो टूट जाए तो हमको दिक्कत कौन है वहाँ जाओ 10,000 को जाओ जर्नी में के फोटो आया साहब चीज को